कि नहीं है। यूजुअली क्या होता है पता है, स्टिकर लगे हो रहते, पता है, ट्रेन में, रिक्शा में, शौचालय में लगे हो रहते। आप ऐसे कभी शौचालय में ऐसे जाओ, मैम आप नहीं ब्रो, कोई ऐसा मूतने खड़े रहेगा ना तो ऐसा लगता है वो स्टिकर आपसे बात कर रहा है कि ब्रो तू खुश है, तू इसके साथ खुश है। समझ रहे हो, ये पब्लिसिटी है, बट ये तो वर्ड